से ट्रैक्टर। थार को पसंद करने वाले लाइक ठोको, वहीं पर ट्रैक्टर को पसंद करने वाले कमेंट करो, फिर दोनों मिलकर मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब करो। चलिए देखते हैं कौन जीतता है। हाँ, आज देख ही लेते हैं। लेट्स गो। मैं हूँ महिंद्रा थार, मैं हूँ ट्रैक्टर। मेरी कंपनी इंडिया की है। और तेरी कहाँ की है? मेरी भी इंडिया की है। मेरा जन्म 2010 में हुआ था। और तेरा? मेरा तो तेरे से बहुत पहले ही हो गया था, 1963 में। मेरा इंजन 2184 सीसी का है, जो 130 bhp की पावर देता है। मेरा इंजन 2730 सीसी का होता है, जो 38 HP की पावर देता है। दोस्तों, अब आप ही कमेंट करके बताओ आपके लिए सबसे ज्यादा यूजफुल क्या है। दोस्तों, मेरे हिसाब से सो गाइस, द विनर इज थार।